क्या आपको पता है मुर्गियों की मरने की वजह हमेशा बीमारी नहीं होती। कई बार गलती दवा में नहीं बल्कि पानी और हवा और तापमान में छिपी होती है। अगर पानी गंदा है तो मुर्गियां कम पानी पिएंगी। अगर हवा का सही वेंटिलेशन नहीं है तो फार्म में गैस बढ़ेगी। और अगर तापमान अचानक बदल गया तो मुर्गियों का स्ट्रेस बढ़ सकता है। इसीलिए याद रखिए, अच्छा पोल्ट्री फार्म सिर्फ दाने से नहीं बल्कि मैनेजमेंट से चलता है। ऐसी ही पोल्ट्री की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।